तो आज मेरे पास एक गाड़ी है, इग्निस गाड़ी है मतलब। और इसमें सिलेंडर नंबर 3 मिसफायर डिटेक्टेड बोल रहा है। और यहाँ पे और एक कोड आया है, रैंडम मल्टीपल सिलेंडर मिसफायर डिटेक्टेड। और यहाँ पे कोड आया है P0300P0303। यहाँ पे मेन जो DTC है ये वाला है P0303। ये 3 नंबर सिलेंडर का मिसफायर मारने के बाद ये जो पहला वाला जो DTC है वो भी चला जाएगा। तो दोस्तों और एक बात है, यहाँ पे ये जो गाड़ी है देख रहे हैं आप लोग कि ये गाड़ी रनिंग में झटका मारते हैं। रनिंग में झटका मारने का मतलब ये है कि इग्निशन कोयल जो है वो ख़राब है। जब ये कोयल जब ख़राब होता है ना रनिंग में, मतलब क्या जो पावर सप्लाई होता है, जो करंट सप्लाई देना है प्लग को, और सप्लाई नहीं दे पा सकते हैं, तो उसके वजह से ये जो कोड है ये कोड यहाँ पे शो कर रहा है। तो 3 नंबर सिलेंडर का जो कोयल है वो हम लोग चेंज करेंगे और उसके बाद फिर से गाड़ी को चलाएंगे और फिर से देखेंगे DTC कोड है क्या नहीं। तो देखिए ये है मेरा गाड़ी, ये देखिए वाइब्रेशन हो रहा है, बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन हो रहा है। ये जो 3 नंबर सिलेंडर है ये हम खोल देगा। खोलने के बाद भी देखिए हमने ये 3 नंबर खोल दिया, फिर भी ये काम नहीं कर रहा है, तो सेम है। और ये मैंने लगा दिया, फिर भी वाइब्रेशन सेम ही है। तो ये जो कोयल है ना ये ख़राब है, ये हमें चेंज करना पड़ेगा। इसको चेंज करने के बाद ये जो बीमार है वो ठीक हो जाएगा। चेंज करना पड़ेगा इसको।